टाटा प्ले ऑन करने पर साउंड ज़्यादा आती है, तो इस वीडियो में जानते हैं इसे कम कैसे करें। टाटा प्ले रिमोट से सेटिंग बटन प्रेस कीजिए। इसमें यूज़र सेटिंग सेलेक्ट कीजिए। यूज़र सेटिंग में साउंड सेटिंग सेलेक्ट कीजिए। साउंड सेटिंग में सेट टॉप बॉक्स वॉल्यूम लेवल कम करें और ब्लू बटन प्रेस कीजिए। आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।